हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। मैं आपका दोस्त जितेंद्र सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम एलडीसी जो अधीनस्थ बोर्ड द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था उसकी आंसर की कल जारी कर दी गई है, यानी कि कल आपके शाम को जारी कर दी गई थी। आज हम इसकी कट ऑफ की चर्चा करेंगे कि इसकी कट ऑफ क्या रह सकती है, साथ ही में इसकी टाइपिंग के लिए कितने कैंडिडेट पास किए जाएंगे इसकी चर्चा करेंगे, और टाइपिंग का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा इसकी भी चर्चा करेंगे, और आंसर की आपत्ति आपको कहाँ से लगानी है, इसके ऑथेंटिक डाटा आपको कहाँ से मिलेंगे। वो ऑथेंटिक डाटा आप मेरे टेलीग्राम चैनल को जुड़ जाना, मैं इस पर वहाँ पे आप सारे जो ऑथेंटिक डाटा है वो टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा आपके साथ, और जिसकी लिंक आपको टेलीग्राम की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो एंड तक बने रहिए, चर्चा करते हैं। अगर बात करें अब हम कि टाइपिंग के लिए कितने स्टूडेंट पास करेंगे, तो यहाँ पे आपके लगभग 13,000 स्टूडेंट एलडीसी वैकेंसी में टाइपिंग के लिए पास करेंगे, यानी कि 13,000 स्टूडेंट को टाइपिंग में पास करेंगे, यानी कि टाइपिंग टेस्ट के लिए वो एलिजिबल हो जाएंगे। अगर बात करें रिजल्ट की, बात करें कि टाइपिंग का रिजल्ट आपका कब तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा, तो अगर टाइपिंग के रिजल्ट की डिक्लेयर की बात करें तो टाइपिंग के रिजल्ट का डिक्लेरेशन अगर आपके अक्टूबर लास्ट वीक में या नवंबर फर्स्ट वीक में आपके रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा टाइपिंग का। और अब बात करें हमें कट ऑफ की चर्चा करेंगे। तो कट ऑफ यानी कि पिछली कट ऑफ की बात करें तो आपके जनरल कैटेगरी की पिछली कट ऑफ यानी कि 122 कट ऑफ रही थी पिछली बार जनरल कैटेगरी की। और अब की बार चर्चा करें जनरल कैटेगरी की, यानी कि आप जो ऑथेंटिक डाटा लगाओगे उसकी लिंक आपको, यानी कि टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना। और मैं सारे ऑथेंटिक डाटा यानी कि जो ऑथराइज बुक है वहाँ पे आपके मैं वहाँ पे सेंड कर दूंगा, तो आपको वहाँ से आप आपत्ति लगा देना क्वेश्चनों पर। अगर जनरल की बात करें तो जनरल कैटेगरी की अब की बार जिस स्टूडेंट के यानी कि 125 से 130 नंबर है, टाइपिंग के लिए बात कर रहा हूँ, उनको टाइपिंग कॉल कर दिया जाएगा, वो सेफ है और अपनी टाइपिंग तैयारी रखें। इसी के साथ में हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की, कि ओबीसी कैटेगरी वाले की 120 से 127 अंक जिस स्टूडेंट के हैं इसके बीच में है, वो सेफ जोन में है, वो टाइपिंग की तैयारी अपनी सही रखे। इसी के साथ में बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जिस स्टूडेंट के 118 से 122 नंबर आ रहे हैं वो सेफ जोन में है। ये मैं ओनली मेल कैंडिडेट की बता रहा हूँ, फीमेल की हम बाद में चर्चा करेंगे। यानी कि 118 से 122 ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की टाइपिंग के लिए कॉल करेंगे, इतने नंबर आ रहे हैं वो सेफ जोन में है। अब एससी एसटी की बात करें, एससी और आपके एसटी की, एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो जिस स्टूडेंट के एससी और एसटी कैटेगरी से है उसके 102 से 107 अंक आ रहे हैं वो सेफ जोन में है। अब बात करें हम फीमेल कैंडिडेट की, यानी कि मादा कैंडिडेट की, नर कैंडिडेट की हमने पहले बता दी थी। मादा कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट के आपके जिस भी फीमेल कैंडिडेट के 85 से ऊपर अंक आ रहे हैं, सभी कैटेगरियों के मिला के बता रहा हूँ, वो सेफ जोन में है, वो अपनी टाइपिंग तैयारी रखे। 85 से 90 यानी कि 85 से 90 के बीच में जो अंक आ रहे हैं वो सेफ जोन में, वो अपनी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर दे। और टाइपिंग के लिए आपको यानी कि मैंने बता दिया कि रिजल्ट आपका अक्टूबर लास्ट से नवंबर फर्स्ट तक आपका जारी कर दिया जाएगा। अब बात करें आंसर की तो आपके आंसर की कल जारी कर दी गई थी, यानी कि कल आपके बोर्ड द्वारा कल आपके आंसर की जारी कर दी गई थी। और इसकी आपत्ति के लिए आपको जो ऑथेंटिक डाटा है वो ऑथेंटिक डाटा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, इस पर मिल जाएंगे आपको तो सारे, यानी जो ऑथराइज बुक है उसकी सारी डाटा मैं आपको भेज दूंगा। और इसके साथ में अभी तक जिसने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, मैं सारे वहाँ पे पीडीएफ डाल दूंगा आपको, और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब बात करें बोनस अंक की, तो बोनस अंक हो या चाहे क्वेश्चन डिलीट हो सभी को मिलेगा, लेकिन जो स्टूडेंट आपत्ति लगाएगा
उसका फ़ायदा जो आपत्ति लगाएगा उसी स्टूडेंट को मिलेगा। बोनस अंक चाहे को सबको फ़ायदा मिलेगा, चाहे वो कुछ ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया हो चाहे नहीं किया। अगर क्वेश्चन डिलीट भी हो रहा है तो डिलीट सभी के लिए होगा, एक प्रॉपर स्टूडेंट के लिए नहीं होगा। लेकिन आपत्ति वाला आपके एक जो स्टूडेंट आपत्ति लगाएगा उसी के लिए वो सही माना जाएगा। तो ये थी एलडीसी के कट ऑफ की चर्चा और साथ में आपके एलडीसी के आंसर की के बाद चर्चा। अगर मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसी नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।